बाहर होती हुई बारिश जो भजी और पकोड़े का माहौल क्रिएट कर रही है, और यहाँ पर हमारे घर में इस माहौल के अकॉर्डिंग ये डिश बनना तैयार हो गई है। और ये है वो मोहतरमा जो इधर देखो एक बार, जो इसको तैयार कर रही हैं। ये बेसन, इसका अगला घान तैयार किया जाएगा। और ये पकौड़ी किस चीज़ के बना रहे हो आज आप? ये आलू प्याज। आलू प्याज के। अरे वाह, ये कैसे एकदम से मूड बना कि ये बनाया जाए? अरे ईश्वर चाहता था कि आज ये वाली डिश हमारे घर बने, इसको बनाया गया है। शेरिल की डिमांड पे आपकी भी इच्छा थी, थोड़ी मेरी की भी इच्छा थी कि भाई आज ठीक है बनाई जाए ये चीज़, बनाई गई। हाँ जी, और इस तरह से हर रोज हमारी डाइटिंग की वाट लग जाती है। अरे रोज का पता नहीं, पर आज तो ईश्वर ही नहीं चाहता था कि आप डाइटिंग करो, उसने माहौल बाहर का वैसे ही खींचा पूरा। इसलिए आप छोड़ो इन सब चीज़ों को, ब्लेम मत करो और ईश्वर को थैंक्स बोलो कि चलो अच्छी अच्छी चीज़ें कम से कम टाइम टू टाइम वो खींच आपको खिलाने के लिए इस तरह से मौसम बनाता रहता है। ठीक है ना? सही बात है ना? ठीक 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 ठीक। अगर मान लो कल भी इसी तरह से बारिश होती तो कल क्या बनेगा? कल सबसे पहले तो डाइट जो है वो डाइट चार्ट फिर से चेंज करना पड़ेगा। कल साबूदाने के बड़े बनाएंगे। हाँ, साबूदाने के बड़े। अरे यार वो कैसे? चिप्स तलेंगे। चिप्स तलेंगे। हमें मुंगौड़ी खाना थी यार, वो कैसे? अच्छा, मुंगौड़े और मुंगौड़ी इसमें फ़र्क क्या है? कोई फर्क नहीं, साइज का फर्क है बस। अच्छा, बड़ा साइज हो तोड़े, छोटा हो तोड़ी। अच्छा हाँ, वो बनते किससे हैं? और मूंग की दाल, इसीलिए तो मुंगौड़े कहते हैं। अच्छा, मूंग की दाल के कारण मुंगौड़े। ठीक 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 ठीक। चलो ठीक है यार। अभी देखो वेदर फोरकास्ट तो पेपर वालों ने यही कही है, 2-3 दिन गिरेगा झमाझम पानी सभी संभागों में। तो मान के चलो अभी कुछ होना जाना नहीं है, 2-4 दिन अभी डाइट को रखो एक तरफ। शेरिल के छोले भी भिगो देते हैं, कल छोले भटूरे खिला देंगे। हाँ हाँ, ठीक ठीक छोले भटूरे खाना है। ठीक है। तो भाई अब ये साबूदाने के बड़े और क्या बोला था साथ में? मंगोड़े, भजिए, पकौड़े। अरे ये सब बारिश की चीज़ है। ईश्वर ने यार सही में यार बारिश में जो है अपने बढ़िया व्यवस्था बना रखी। एब्रॉड में तो मुझे नहीं लगता कि वो लोग ऐसा कुछ बनाते होंगे, या हो सकता है वो लोग खैर ये बनाते हो साथ में वो लोग वाइन भी पीते हैं मज़ेदार वाली। अपन लोगों के खैर कल्चर में नहीं है वाइन पीना, बट ठीक है। हाँ सही बात। नहीं तो फिर ऐसा नहीं लगता यार कि वो जो चाय होती है उसका दूध और भजियों का तेल ये आपस में जाके अंदर एसिडिटी क्रिएट करें या नुकसान करें? ऐसे लोगों के लिए ही करता है, जवान लोग तो खूब खाते पीते। हाँ वो बात। आज आप होटल पे अभी बाहर चले जाओ, किसी स्टॉल पे पता लगा वो चाय भी बेच रहा है और भजिए भी बेच रहा है, और मजा ले कोई उसके यहाँ का कोई आदमी अस्पताल में भर्ती हो जाए या मेडिकल स्टोर से दवाई खरीदता दिख जाए, ऐसा कभी होता नहीं है। वो बात सही है। ये सिर्फ चोचले अपन लोगों के, अपन जितना सोचते हैं उतनी बीमारियां अपनी बढ़ती जाती हैं इसी तरह से। हाँ नहीं, अब अपन लोग 50+ वाले ठहरे तो बात सही है यार। अब अपने को प्रिकॉशंस ज़्यादा रखना है, तो इसीलिए अपन सिर्फ पकौड़ी खा सकते हैं, इसके ऊपर चाय नहीं पी सकते अभी। और जब अपन जवान थे तो अपन ने ये सब कुछ किया यार, खूब चाय पी है, खूब पकौड़ी खाई है। ठीक है भाई, आज के लिए इतना। कल जब फिर से बारिश होगी तो फिर जो है नया वीडियो कल फिर बंद हो गई जब तक हमारे भजिए तैयार। अरे ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है। उसने भजिए खाने का तो माहौल बना ही दिया ना, बनाने का माहौल तैयार कर दिया था उसने। अब ठीक है, खाना शुरू करते हैं। और ये भजिए इस तरह से इतनी कमेंट्री के बाद हम देख रहे हैं कि ये निकलना शुरू, ये बाहर आना शुरू हो गए। चलिए भाई, थैंक यू थैंक यू।